ये भाई बहन भूत की आवाज सुनकर वहां से तुरंत भाग गए कि वह वीडियो पूरा देखें। अरे भैया, डब्लू चाचा की बेटी यही तालाब में डूब के मरी थी ने? हाँ, इसी तालाब में डूब क्या? के मरी थी। कहाँ से आवाज आया? तब वो से ये कितना तालाब में तेजी कोई से- नहीं नहा। अभी लड़के उठ कर देख, ये भी कोई अगल बगल नहीं है। अब क्या करेंगे? ओ भाई, अगर आप सभी को थोड़ा वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। भैया लगता है वो लड़की की आत्मा ही बोल रही थी। सही बोली, वो लड़की का आत्मा ही बोल रही थी। यहाँ पर अगली बगल होकर कंफ्यूज हो जाते हैं सब। वहां से भी भाग गए। यहाँ पर कोई नहीं है।